हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सैटो चैनल में। तो आज हमारे पास आई है BS3 बाइक जो सीधी यूनिकॉर्न है। तो देख सकते हैं इसका जो आवाज़ जो था, प्रॉब्लम था, ये हॉर्न बजने का प्रॉब्लम था। मतलब हमने हॉर्न इसमें बिठा है तो हॉर्न बज नहीं रहे थे, नए हम डाले हमने इसमें कटआउट बिटा कर। तो इसका जो मेन प्रॉब्लम निकला, हमने इधर की वायरिंग निकाली और आप देख सकते हैं ये जो वायर बिठा रहे आवेश पीटर, ये मेन वायर थी, ये बिठा दिया हमने। तो आप देख सकते हैं आप कैसा हॉर्न बजेगा। ये साजिद पीटर, ये आवेश पीटर और ये बाइक। तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। इसी तरह के मेरे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।